क्या आप ये जानते हैं पिग्मी मर्मोसेट्स इस दुनिया का सबसे छोटा बंदर है जो अमेज़न के जंगलों में पाया जाता है। बता दें इसका वजन केवल 100 ग्राम होता है क्योंकि ये इंसान के एक उंगली के बराबर होता है, इसीलिए इसे फिंगर मंकी भी बोलते हैं। फैक्ट नंबर 2, ऑस्ट्रेलिया में हर साल लोग सांपों से ज्यादा मधुमक्खियों के काटे जाने से मारे जाते हैं। फैक्ट नंबर 3, क्या आप ये जानते हैं बनारस विश्व का सबसे पुराना और निरंतर आगे बढ़ने वाला शहर है। फैक्ट नंबर 4, चाइना का फेरी ब्रिज इस दुनिया का सबसे बड़ा नेचुरल ब्रिज है, मतलब एक ऐसा पुल जो खुद ब खुद बना है। और फैक्ट ये है कि इसके बारे में आज तक किसी को भी नहीं पता था, पर अचानक इसे एक दिन गूगल मैप में ऑब्जर्व किया गया, मतलब गूगल मैप के चलते इसे खोजा गया। ऐसी और फैक्ट्स वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर